अस्सलामुअलैकुम जी, क्या हाल चाल है। उम्मीद है आप सब ठीक हैं। मैं बिल्कुल ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। मैं अपना ब्लॉग दोपहर से स्टार्ट कर रही हूँ। मंडे वाले दिन का ये ब्लॉग है। संडे को आप ही के यहाँ गई थी तो नेक्स्ट डे भाई लेने के लिए आ गए थे, तो वहीं मैं जा रही थी। घर में रूमी और अबू रोज़े रखे हैं। A few moments later. इफ्तार वगैरह बनाना था तो वही मैं भाई को बोली कि 3 बजे के आसपास आ जाना, तो वही भाई लेने के लिए आए थे। अम्मी किचन के पास का जल्दी काम नहीं करती है, काफ़ी दिन हो गए किचन के काम छोड़े हुए, तो वही अम्मी को करने का मन नहीं करता, तो इसकी वजह से अम्मी नहीं करती, तो इसीलिए मैं जल्दी जल्दी आ गई थी। और फिर इफ्तार में वैसा कुछ बनाना नहीं था, बस चना दाल का कचरी और फिर पकौड़ा बनाने वाली थी प्याज का, क्योंकि रोजे भी वैसे कोई नहीं रखे, बस अब्बू और फिर रोमी बस रखी है, तो फिर इतना ज़्यादा क्या बनाना, तो फिर वही फ्रूट्स वगैरह रहेगा और फिर ये पकौड़ा सब रहेगा। तो फिर इधर मैं मटन बनाने वाली थी। कल ही मटन मंगाया था, तो फिर वही थोड़ा सा बचा हुआ था, तो उसी का मैं आज बना देने वाली थी। तो फिर वही मैं 1 पाव जैसा मटन है तो उसी को मैं बना दूंगी, मतलब मटन करी बना दूंगी। 1 पाव मटन बनाने के लिए मैं 2 टेबल स्पून सरसों तेल डाली और फिर 1 टेबल स्पून रिफाइंड तेल डाली। मैं दोनों तेल मिक्स करके ही बनाती हूँ, क्योंकि मुझे ना दोनों तेल मिक्स करके बनाया हो ना ज़्यादा टेस्टी लगता है, तो इसकी वजह से मैं दोनों तेल मिक्स कर लेती हूँ। और फिर प्याज मैं 2 मीडियम साइज़ का प्याज चॉप करके मैं एक ही साथ डाल दे रही हूँ। मटन और प्याज एक ही साथ में डाल दूंगी और फिर 3 सीटी बस मैं लगा लूँगी, क्योंकि अम्मी मसाला वाला नहीं खाती है, तो फिर उसी को मैं ये सादा ही मतलब मैं निकाल देती हूँ। उसके बाद फिर मसाला वगैरह डालती हूँ और फिर भून भान के मतलब ये मैं बनाती हूँ। ऐसे मैं बाद में सीटी नहीं लगाती, मैं पहले ही सीटी लगा लेती हूँ। और फिर पता है एक ही साथ भी ना गल जाता है, तो फिर मतलब ऐसे में ना जल्दी जल्दी फटाफट बन जाता है। तो फिर वही ये सीटी लग गया, तो उसके बाद फिर मैं इसको भुनाने के लिए रख दी थी। इसको अच्छे से भुना हो जाएगा, इसका पानी जितना भी रहता है वो सूख जाएगा। उसके बाद फिर मैं अम्मी लोग के लिए निकाल देने वाली थी, तो फिर ये मैं मसाला वगैरह डाल करके भून भान के फिर मैं बना ली थी। तो फिर उसके बाद फिर मैं वही कुकर में मैं फिर दाल चढ़ा दी थी, क्योंकि दाल भी बनाने वाली थी। और फिर चना भिगोई थी, तो मैं मसाला वाला चना बनाने वाली थी और थोड़ा सा कच्चा चना मैं रखने वाली थी। तो फिर वही प्याज में थोड़ा सा डाल दी, थोड़ा सा प्याज को ब्राउन होने देंगे, उसके बाद फिर मैं चना डाल दूंगी। प्याज ब्राउन हो चुका है, अब इसमें चना डाल दूंगी और फिर टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दूंगी और 1 मिनट तक पका लेंगे, ऐसे ही बिना मसाले वगैरह डाले हुए फ्राई कर लेंगे। उसके बाद फिर 1 मिनट हो जाएगा, उसके बाद फिर मसाले वगैरह डालेंगे, जैसे लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, काली मिर्च पाउडर और फिर मिक्स मसाला डालेंगे। तो फिर चलिए मसाले वगैरह डाल लेते हैं। तो 1 टेबल स्पून में लहसुन अदरक का पेस्ट डाल रही हूँ और फिर पाउडर मसाले सारे डाल दूँगी और हाफ कप पानी डालूँगी और 1 छोटे साइज़ का टमाटर चॉप करके डाल दूँगी और 2 हरी मिर्ची डालूँगी और फिर इसे ढक करके पकने के लिए छोड़ दूँगी। तो फिर वो तो पक रहा है, फिर मैं ये कचरी बनाने के लिए, चना दाल का कचरी बनाने के लिए मैं प्याज, धनिया पत्ती, लहसुन अदरक, हरी मिर्ची और फिर नमक डाल करके सारी चीज़ों को मैं कट कर ली। तो उसके बाद फिर मैं सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर ली, पहले ही मतलब सारी चीज़ों को मिक्स कर ली नमक डाल करके। उसके बाद फिर चना दाल में डाले, फिर चना दाल में डालने के बाद 5 मिनट तक इसको अच्छे से मैश ले, मतलब बहुत अच्छे से फेंट ले। ऐसे फेंटने से ना बहुत फुला फुला बनता है, बेकिंग सोडा वगैरह कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे ही बहुत फ्लफी बन जाता है। तो फिर उसके बाद फिर मैं वो भी रेडी हो गया था। उसके बाद फिर मैं पकौड़ा बनाने के लिए बैटर रेडी कर रही थी। तो मैं 1 बड़े साइज़ का आलू को मैं चॉप कर ली थी और 1 बड़े साइज़ का प्याज को मैं स्लाइसेस में काट ली थी और हरी मिर्ची काटी थी, धनिया पत्ती, कसूरी मेथी और फिर बेसन डाली थी और पाउडर मसाले डाली थी, जैसे लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर थोड़ा थोड़ा डाली थी और फिर काली मिर्च पाउडर डाल दी थी और मिक्स मसाला थोड़ा सा बस डाली थी। उसके बाद फिर मैं उस सारे को अच्छे से मिक्स करके मैं साइड में रख दी थी। तेल भी गर्म हो गया था, तो उसके बाद फिर मैं कचरी डाल दी थी। एक हाथ से मैं वीडियो बना रही थी और एक हाथ से मैं पकौड़ा सब बना रही थी, मतलब काम कर रही थी, तो पता ही नहीं चला कब मेरा ना हाथ मतलब मोबाइल कब उल्टा हो गया, समझ ही नहीं आया था। और फिर मैं वीडियो ऐसे ही मैं बना रही थी, तो उसके लिए मैं माजरत चाहती हूँ। तो फिर फ्रेंड्स आज का वीडियो बस यहीं तक है। आप लोगों को मेरा आज का ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना, और अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।